हेलो फ्रेंड्स, दिस इज अभिषेक एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल अभिटेक। सो दोस्तों, अभी मैं जा रहा हूँ अपना, जैसे कि ये मैंने ये ऑर्डर कर रखा है, ये भी चीज़ ऑर्डर, ये जो है पावर बैंक, ये भी मैंने ऑर्डर कर रखा है। तो सब चीज़ मैंने ऑर्डर करके मंगा रहा हूँ धीरे धीरे अपनी स्टडी के लिए। जो कुछ मेरे पास धीरे धीरे बैलेंस हो रहा है वैसे वैसे मैं चीज़ें मंगाते जा रहा हूँ। और अभी मैं फ़िलहाल एक वॉच मंगाया हुआ हूँ, जो कि आप लोगों को मैं दिखा दूंगा। एक लाइट वाली वॉच होती है, ठीक है, अलार्म वाली वॉच होती है। बहुत अच्छा प्यारा सा वॉच लगा मुझे, जो कि पड़ा है, मतलब 350 के आसपास पड़ा है। तो वो मैं ऑर्डर किया हुआ था कुछ दिन पहले, तो आज मेरा ऑर्डर वो आ गया है। तो वही मैं अभी लेने के लिए जा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं और वहाँ पे लेते हैं उनसे, और लेके आएंगे। फिर उसका हम रिव्यू करके आप लोग को दिखाएंगे कैसा है कैसा नहीं। और हम हमारे जो है कि स्टडी सेशन में आप लोग हमेशा उसे वॉच करें, देखेंगे ही हमेशा, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं लाने के लिए, और यहाँ से घर से हम निकल रहे हैं और जाते हैं और जा करके लेके आते हैं। फिर आप लोग को हम दिखाते हैं कैसे कैसे क्या है। A few moments later. अब मैं यहाँ पे आ गया हूँ जहाँ से अभी भैया मिल रहे हैं, फ़ोन किए हुए थे, ठीक है। अभी जस्ट मैं चल रहा हूँ उनसे जो है कि अपना पार्सल ले रहा हूँ, और उसके बाद से हम लोग निकलेंगे यहाँ से, ठीक है। तो अभी चलिए वहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो आगे वो दिख रहा है ना, वहाँ पुलिया है, तो वहीं पे वो आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी कहीं थे थोड़ा सा इसके एक चौराहे पीछे, तो वहाँ से कॉल किए हैं, मतलब वहाँ से 2 से 3 मिनट लगता आने में। तो वहाँ पे कुछ देर में आ जाएंगे। तो चलिए हम लोग अभी चलते हैं फ़िलहाल, क्योंकि मैं अकेले हूँ तो बाइक मतलब हैंडल करना और फ़ोन हैंडल करना दोनों एक साथ में सही नहीं, मतलब हो नहीं पाएगा। इसलिए मैं अभी पूरे रास्ते का वीडियो नहीं बना पाया हूँ, ठीक है। कभी कभी आप लोगों को मैं अपने जो है कि पूरा घर से लेकर के जहाँ तक पूरा मैं घुमाऊँगा ही, ठीक है। फिलहाल अभी हम लोग चलिए चलते हैं और अपने पार्सल को लेते हैं, वहाँ पे हम लोग देखते हैं, ओके। ओके फ्रेंड्स, तो मैं अभी यहाँ पे चौराहे पर आ गया हूँ। अभी भी आएंगे यहाँ से, और उसके बाद से हम लोग लेते हैं। बस देखो कितना टाइम लगाते हैं, ओके। तो आने दीजिए, फिर हम लोग पार्सल लेते हैं और उनसे हम लेते हुए जो है कि वीडियो शूट करेंगे। और फिर हम लोग लेने के बाद से पार्सल उसके बाद से निकलेंगे। क्यों मैंने COD मैंने किया हुआ था, कैश ऑन डिलीवरी किया हुआ था। तो अभी उनको कैश ऑफ किया जाएगा, उसके बाद से फिर अपना पार्सल लिया जाएगा, ओके। A few moments later. ओके फ्रेंड्स, अभी भैया आ चुके हैं, वहाँ पे दिख रहे होंगे आपको। तो चलिए हम लोग वहाँ से उनसे अभी अपना पार्सल लेते हैं, और फिर पार्सल लेकर हम लोग घर को निकलेंगे, ओके। ओके, तो अभी भैया जो है अभी निकाल रहे हैं पार्सल, और पार्सल हम लेकर के फिर निकलेंगे। वॉच होगा। खत्म हुआ, क्योंकि यहाँ दिखाने गया था मेरे को ना, सुन गया था। ओके फ्रेंड्स, तो अभी फ़िलहाल मैं अपना पार्सल ले चुका हूँ, और फिर अब मैं यहाँ से निकल रहा हूँ घर को, ठीक है। तो आगे की जो वीडियो होगी वो पूरा बन नहीं पाएगी, ठीक है। तो फिलहाल हम डायरेक्ट घर पे ही मिलते हैं, ओके। A few moments later. तो फाइनली फ्रेंड्स, अब मैं घर पे आ चुका हूँ, और अब मैं चल रहा हूँ रूम में। और रूम में चल करके जो मैं अपनी लेके आया हूँ घड़ी को, अब मैं उसकी अनबॉक्सिंग करूँगा। आप तब तक के लिए ब्लॉग पे बने ही रहिए, और आप लोग देखिए दोस्तों, और बताइएगा कि आप लोग को, मतलब आप लोगों ने कभी इसको वॉच, मतलब इस वॉच को अगर ख़रीदा हो, तो आप लोग भी बताइएगा कि आप लोग कैसा रिस्पॉन्ड दिया। और मैं आपको इसकी जानकारी दूंगा ही कि ये कैसा मुझे रिस्पॉन्ड दे रहा है, कैसा नहीं, ओके। तो बस अब चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग को, ठीक है। चलते हैं रूम में। फिलहाल बाइक को यहीं खड़ी करेंगे, बस मेरे द्वार से बगल, यहाँ मैं देखिए ये गड्डी का है ना, यहाँ पे मैंने लगा रखा है इसको, निकाल लेता हूँ।
लोग आ गए हैं घर में। लाइट है ज़्यादा है, यहाँ पर देखो अंधेरा रहता है हमेशा। अभी देखिए वो लाइट मैं मंगाया हुआ हूँ, लाइट अभी आ जाएगी तो मतलब ज़्यादा हमेशा रहेगा कि रिचार्जेबल है। ये वाली जो लाइट मैं मंगाया था, ये वाला मैं रिचार्जेबल जान के ही मंगाया था, लेकिन ये तो मतलब ये लाइट वाली आ गई। ये दिक्कत होता है क्योंकि लाइट अंधेरा रहता है जब भी मैं इसको मतलब लाइट जब चली जाती है तो अंधेरा रहता है, दिक्कत होता है यहाँ पे। तो फिलहाल मैं वो रिचार्जेबल जो लाइट है वो भी मैंने मंगा रखा है क्योंकि कल वो आ जाएगा, क्योंकि मुझे दिखा रहा शो कर रहा है कल, और तो कल आ जाएगा तो फिर करेंगे। तो पहले चलिए इसको हम लोग अनबॉक्सिंग करते हैं इसका, ठीक है, और देखते हैं कैसा क्या है, कैसा नहीं। ओके तो चलिए इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। फाड़ दिया इसको, कितना चिपका रखते हैं सब यार भाई, यार छोटू सा है, इसमें कुछ नहीं है यार, बस डब्बा, बस ये डब्बा है। देखते हैं इसको ओपन करते हैं। ये छोटू सा दे रखा है, आप लोग देख पाइए, पहले आप लोग देख लीजिए अच्छे से। कलर ये है कि कलर चेंज डिजिटल अलार्म क्लॉक है, ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे। ये ऐसे ही देख रहे होंगे, मेड इन चाइना है, ये चाइनीज माल है, जानती हैं, जो मतलब अच्छा टाइप का रहता है वो मेड इन चाइना ही होता है, तो मेड इन चाइनीज ये है। तो देखा जाए कि जो है क्रस्ट कलर जो है इसमें, यहाँ पे देख पा रहे हैं क्रस्ट कलर दिखा रहा है, बता देता हूँ, वाइट, येलो, ऑरेंज, ट्रांसपेरेंसी, ग्रीन और ब्लू, ये सभी मतलब कलर है, ठीक है। और स्क्रीन जो टाइप है वो यहाँ पे देख रहे होंगे वाइट एंड ब्लैक दिया हुआ है, वाइट एंड ब्लैक है, ओके। सो अभी इसको हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे पूरा उसका मतलब बता रखा क्या क्या चीज़ें उसमें दिखाएगा, घड़ी का पूरा, इसमें जो है कि अलार्म ऑन ऑफ जो है दिखाएगा, और टाइमिंग दिखाएगा, और जो है डे एंड मंथ दिखाएगा, और टेम्परेचर भी इसमें बताएगा यहाँ पे अच्छा से। तो चलिए इसको हम लोग ओपन करते हैं, देखते हैं इसके अंदर में जो घड़ी है उसमें क्या क्या चीज़ें दे रहा है। दिखने में बहुत छोटू था यार, लेकिन ये बड़ू निकला। ये है घड़ी, लेकिन डब्बा यार कुछ नहीं है इसमें, क्या है? इसमें सेल भी लगाना पड़ेगा, सेल मैंने लाया नहीं है यार, मुझे मालूम है कि इसमें सेल लगाना पड़ेगा, इसमें सेल लेके आता भाई। चलिए इसमें देख रहे हैं आप लोग, ट्रिपल सेल लगेगा, वो क्या बोलते हैं उसका, ट्रिपल सेल लगेगा जो कि रिमोट में लगता है, रिमोट वाली जो होती है उसमें लगेगा, जो रहता है वो वाली 3 सेल इसमें लगेंगे, और 3 सेल लगने के बाद से ये मतलब चलेगा। अभी तो मेरे पास सेल है नहीं, तो अभी इसका हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं अभी चलता हूँ और सेल इसका लेके आता हूँ, और फिर इसका हम लोग मतलब दिखाते हैं कैसे ये काम कर रहा है, ओके। तो यहाँ देख पा रहे होंगे मैं फ़ोन दिख ही रहा है, इसमें दिख रहा होगा, फ़ोन दिख रहा है आप लोग का, ठीक है। तो चलिए अब इसका मैं सेल लेके आता हूँ, फिर उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ, ओके। तो वेट फॉर सम टाइम। ओके फ्रेंड्स, तो मैं अभी इसका सेल ला लिया हूँ, और सेल लाने के बाद से इसमें मैं मतलब 6 लाया हूँ, तो 3 लग रहा है इसमें से सेल, तो 3 सेल मैंने इसमें लगा दिया है। और ये घड़ी बहुत ही अच्छा चल रहा है, अभी देख रहे होंगे आप लोग 3:53 हो रहा है, ठीक है। तो अभी मतलब इसका ये जो लाइट जलने वाला जो है ना, ये मतलब बहुत ही अच्छा लगा मुझे। तो ये आप लोग देख पाइएगा, यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये लाइट मैं यहाँ पर रख रहा हूँ, तो कैसा मतलब दिख रहा है, अच्छा सा चल रहा है ये कि आप लोग मेरे स्टडी के टाइम में आप लोग देखेंगे, इससे बहुत अच्छा मतलब शो कर रहा है ये, बस लाइट इसका जो चलना है वो मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे। और बाकी सब तो इसका जो टोन है मैं सुनाया तो आप लोग को, देखिए ऐसे इसका जो है सुन पा रहे होंगे, मतलब आवाज़ कितना अच्छा है इसका। तो अलार्म भी इसका बहुत अच्छा है, अभी मैंने सेट किया हुआ थोड़ा सा अलार्म चेक करने के लिए, क्योंकि कुछ टाइम में अलार्म इसका बजेगा, और फिर देखिए कैसा ये बज रहा है, ठीक है। बाकी ये मतलब डब्बा तरीके का कुछ है, ज़्यादा नहीं इसमें, एक सेल जो लग रहा है वो, और बस ये डिस्प्ले है बस। तो ये मतलब ना बहुत हल्का है, बहुत ही हल्का है, ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो मतलब क्या करते हैं 50 ग्राम का होगा, ज़्यादा इससे ज़्यादा वेटेड नहीं है, मतलब बहुत अच्छा है, ठीक है। तो
बहुत अच्छा लगा मुझे ये। बाकी आप लोग देखिए, आप लोग को भी अगर लेना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप लोग खरीद सकते हैं। ओके, तो अब मतलब सभी चीज़ों का मैं लिंक अपने जो स्टडी वाला मेरा चैनल है BA विद अभिषेक वाला, उस चैनल में सभी का लिंक मैं डाल दूँगा अपने इक्विपमेंट में। वहाँ से जाकर आप लोग मेरे इक्विपमेंट को चाहे तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, वो खरीद सकते हैं। ओके, एंड यूज़ आप लोग भी कर सकते हैं। और मुझे जो है बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्ड दे रहा है ये सब कुछ, जो भी कुछ मैं अभी ले रहा हूँ। अभी मैंने एक लाइटर मंगाई हुई है जो कि रिचार्जेबल है, ठीक है, तो वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि वो देखिए कल आने वाला है, तो वो कल जो है मैं आप लोग को दिखा दूंगा कि कैसा क्या रिस्पॉन्ड दे रहा है, क्या नहीं दे रहा है। मैं सब कुछ उसका रिव्यू करूँगा कल मैं जी चलूँगा, तो ये वो मेरा मतलब नेक्स्ट वाले ब्लॉग में मैं दिखा दूँगा आपको। चलिए, तो बस आज के लिए बस इतना ही। चलिए, तो थैंक्स फॉर यहाँ तक आप लोग देखने के लिए। दोस्तों प्लस इसको अब शेयर कर दीजिए, अभी तक देखें वीडियो को तो एक शेयर तो मार दीजिए, एकदम एक शेयर तो बनता है यार कम से कम मेरे सपोर्ट में। ओके, थैंक्स।